बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू पाकिस्तान मीडिया टुडे एंड AQ गोट फार्म। फ्रेंड्स, ये 5 गुलाबी बच्चे फॉर सेल हैं, जिसमें बीच वाली जो है वो फ़ीमेल है, बाकी चारों मेल है। ठीक है, मेल चारों प्योर वाइट हैं, डबल हड्डी के अंदर बच्चे हैं, कपले माशाल्लाह VVIP क्वालिटी के अंदर है। ठीक है, और फ़ीमेल जो है वो पासे वाली है, चश्मा प्रिंट के अंदर। मेल सारे प्योर वाइट है माशाल्लाह। देखें एक एक की क्वालिटी A1 क्वालिटी है। इसमें जो मेल हैं, एक बच्चा 20 इंच कान के अंदर भी है, एक बच्चा 18 इंच कान में भी है, 17 इंच में भी है। तो 17 से लेके 20 इंच कान तक के इनके माशाल्लाह साइज़ हैं बच्चों के कानों के। और सबकी एजेस जो हैं तकरीबन 4 महीने 5 महीने ये इनकी एज है, 4 से 5 महीने। ठीक है, माशाल्लाह देखें बोन स्ट्रक्चर, गल्लियाँ एक से बढ़कर एक माशाल्लाह। देखें टांगे कितनी मजबूत हैं, डबल हड्डी के बच्चे। झालर हैं, देखें आगे जगह देखें इनके माशाल्लाह, सीने में कैसी जगह है माशाल्लाह। ये देखें माशाल्लाह, एक नंबर क्वालिटी में VVIP। जिस भाई को भी परचेज़ करना है मुझसे कांटेक्ट कर लें। मेरा कांटेक्ट नंबर है 0312-124-1379। मुज़म्मिल नाम है मेरा। अगेन 0312-124-1379। व्हाट्सएप नंबर है मेरा 0336-023-7367। अगेन 0336-023-7367। और व्हाट्सएप या कॉल करके आप मुझसे प्राइस पूछ सकते हैं। कार्गो अवेलेबल है ऑल ओवर पाकिस्तान। हर बच्चे की डिफरेंट प्राइस है, इसलिए आप मुझसे कॉल करें, उसका स्क्रीनशॉट सेंड कर सकते हैं मुझे। एक एक बच्चा आपको अलग अलग करके भी दिखा देता हूँ। जो आपको पसंद आए तो आप मुझे उसका स्क्रीनशॉट सेंड कर दिएगा, आपको उसकी प्राइस बता दूँगा। ठीक है, अभी जैसे ये बच्चा एक आ गया, छोड़ दो इसको जाने दो, अब अगला लेकर आ जाओ। दूसरा ये बच्चा आ गया, यही वाला है मेरे ख्याल से 20 इंच कान वाला, यही है ना जिसके माथे पे मेहंदी लगी हुई है। हाँ ठीक है। तीसरा एक ये बच्चा आ गया। ये बारिश के मौसम की वजह से ना इनको नहलाया नहीं है, गंदे हो रहे हैं, कलर भी इनके भी साफ सामने नहीं आ रहे हैं। एक ये बच्चा आ गया, चौथा। ठीक है, और ये पट आ गई पासे वाली। ठीक है, चलो अभी थोड़ा सा इनको चला के आगे से ले आओ ताकि चाल वगैरह सबकी दिख जाए। आगे से यहाँ ले आओ। माशाल्लाह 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 के कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ठीक है, प्राइस और मज़ीद डिटेल्स मालूम करने के लिए मुझसे कांटेक्ट कर लें। पाकिस्तान में जहां बोलेंगे कार्गो कर देंगे। और जो भाई कराची में है वो आके विज़िट भी कर सकते हैं फॉर्म पे। मुझसे कांटेक्ट करें, आपको लोकेशन समझा दूँगा। माशाल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। थैंक यू सो मच। अस्सलामु अलैकुम।